टाइम खाली हो रहा है। आप हमारे लिए एक फ़ोटो खींच सकता है रमन जी? On the left, please mind the gap. वीडियो शूट करो, आप तो करती नहीं, करेंगे तो आपके फ़ोन में अच्छे अच्छे वीडियो। ये उज्जवल नगर स्टेशन आहे। यह उज्जवल नगर स्टेशन है। दिस इज उज्जवल नगर स्टेशन। इस रमन कुमार है, ये मेरा फ्रेंड है। तो इनके साथ हम आज नागपुर गए थे, मेट्रो स्टेशन में है। मेट्रो स्टेशन में ये अभी स्टेशन में रुका हुआ है। इसकी नाम क्या है? उज्जवल नगर। फिर ट्रेन जाना शुरू हो गया है। अभी मराठी में हमको बोल रही है दरवाजे लगा दिए, तो आप देखिए सिटी ऑफ आप जितनी देख रहे हैं मेट्रो स्टेशन से बाहर का जो भी देख रहे बिल्डिंग, ये रमन कुमार है, हमारे साथ मौजूद है अभी। रमन जी यो देखो देखो, वो उधर देख, पीछे देखो, पीछे तो देखो, ये बिल्डिंग है यो। एयरपोर्ट स्टेशन आहे। यह एयरपोर्ट स्टेशन है। दिस इज एयरपोर्ट स्टेशन। ये है नागपुर एयरपोर्ट का स्टेशन। यहाँ पे अभी ट्रेन रुकने वाला है, अभी रुका है। तो यहाँ पे ट्रेन चढ़ने वाला चढ़ेगा और उतरने वाला उतरेगी। ट्रेन इस तरह है। रमन जी वीडियो शुरू हुआ है, फिर से ट्रेन जा रही है बाहर। डाव्या बाजूने उघडतील। कृपया उतरताना सुरक्षित अंतर ठेवा। अगला स्टेशन एयरपोर्ट साउथ, दरवाजे बाईं तरफ खुलेंगे। कृपया उतरते समय सावधानी बरतें। नेक्स्ट स्टेशन एयरपोर्ट साउथ, doors will open on the left. Please mind the gap. आप लोग रुक ही नहीं रहे थे, फोटो काट लेने के लिए। मैं तो रुक रही इधर लोग, इधर फोटो नहीं ले रहे थे। मैं तो जितना मेरे से हो मैं अपना ले लेते। आप लोग बोल रहे आपने राउंड कर लिया एक दो फोटो। ये आप देख रही है ट्रेन के अंदर वाला पार्ट है। ये है, हम आ चुका है। ये है हमारा नजदीक स्टेशन आ गया। स्टेशन आहे। यह एयरपोर्ट बोल रही है एयरपोर्ट का स्टेशन है मेट्रो। ये बड़ा स्टेशन नहीं लग रहा है सामने। हम भी इसका पहले आ चुका है, दोबारा देख सकती है। इससे ट्रेन चालू हुआ है।
डाव्या बाजूने उतरा. कृपया उतरताना सुरक्षित अंतर ठेवा. अगला स्टेशन न्यू एयरपोर्ट. दरवाजे बाई तरफ खुलेंगे. कृपया उतरते समय सावधानी बरतें. नेक्स्ट स्टेशन न्यू एयरपोर्ट. Doors will open on the left. Please mind the gap.